ओ जी जड़ी बूटी रसायण सिंह स्वागत है जी अज भाई जो जानकारी है जो जानकारी है जी चांदी पारे की जो गोली है ये काफ़ी सारे बंदे प्रयास कर रहे हैं इनसे नहीं पक रही इसका जो बेहतरी से हल है जी वो ये है कि थोड़ा समझने की कोशिश करें इस बात को ਚਾਂਦੀ ਪਾਰੇ ਦੀ ਗੋਲੀ ਪਕਾਉਣ ਕੇ ਲਈ ਕੀ ਜਿਹੜਾ ਸਿਸਟਮ ਹੈ ਉਹ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਏ ਔਰ ਕੌਣ ਸਾ ਸਿਸਟਮ ਨਹੀਂ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਏ ਇਸ ਗੱਲ ਤੇ ਥੋੜਾ ਅੱਜ ਮੰਥਨ ਕਰਦੇ ਆਂ ਜੀ ਸਾਹ ਦੇਣਾ ਬਾਈ ਸਾਰੇ ਇਸ ਚੀਜ਼ ਨੂੰ ਥੋੜਾ ਸਮਝੋ ਵੀਡੀਓ ਦੇਖੋ ਗੌਰ ਸੇ ਦੇਖੋ ਔਰ ਬਾਤ ਕੋ ਸਮਝਨੇ ਦਾ ਥੋੜਾ ਪ੍ਰਯਾਸ ਕਰੀਏ ਜੀ ਤਾਂ ਜੋ ਚਾਂਦੀ ਪਾਰੇ ਕੀ ਗੋਲੀ ਹੈ ਜੇ ਆਸਾਨੀ ਔਰ ਬਾ ਆਸਾਨੀ ਸੇ ਪੱਕ ਜਾਏ ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ ਔਰ ਇਸਮੇ ਜੇ ਯਾਗੀ ਕੇ ਗੋਲੀ ਤੋਂ ਸਾਰੇ ਬੰਦੇ ਬਣਾਉਂਦੇ ਨੇ ਜੀ ਲੋਗ ਇਹ ਚੱਕਰ ਵਿੱਚ ਰਹਿੰਦੇ ਨੇ ਕਿ जड़ी-साड़ी जी कम से कम लगे और पारा है जो ये ज़्यादा तो ज़्यादा पकड़ा जाए जो तो इसको सैनी कट बनाते हैं उसको तो मिल जाता है जी चालीस परसेंट या साठ परसेंट तक माल मिलता है सौ परसेंट कोई बिरला होगा जो मुकम्मल करता होगा हमारी नज़र में तो नहीं है जी कोई ऐसा जुगाड़ ठीक है जी और इस बात को समझें जी जब छहणी कट तिहाई चांदी लगाकर हम पकड़ते हैं तो वो चालीस परसेंट या साठ परसेंट तक उसकी जो रेशो है वो रहती है मुकम्मल होने के बाद आधा माल है जो वो उड़ जाता है जी ठीक है जी और यदि इसको गोली को फिफ्टी फिफ्टी बना लिया जाए आधा चांदी और आधा पारा लगाकर गोली बनाओगे तो आप लोगों को यहाँ पे एक बात समझ आएगी कि ये यार क्या हो गया ठीक है जी जब आप बराबर बराबर चांदी और पारा लोगे तो ये पाउडर नुमा होगा इसमें बूंद बूंद करके पारा टपकाएं अब जब ये आधी आधी रेसो ख़रल करोगे पाउडर हो जाएगा तो इसमें बूंद बूंद करके आपने पारा छोड़ना है बस इतना छोड़ना है कि वो बस गोली बन जाए ज़्यादा नहीं लबलबाती गिरा नहीं बनानी बस ठोस सी गोली बन जाए जब ये बन जाए इतना पारा नहीं छोड़ना इसमें कि इसको कपड़े से छानना पड़े बस इतना कि ये गोली बन जाए ठोक ठोक बजा के इसको गोली बनाए और जब ये गोली बन जाए इसको फटकड़ी वाले पानी में छोड़ दें बारह घंटे के लिए यहाँ ऐसा करें फटकड़ी के पानी में जितने वजन की गोली है उतनी फटकड़ी ले लें और उतना ही संख्या ले लें इसमें डाल के पानी डालें इसमें इसको हल्की आंच पे पकाएं जी पाँच दस घंटे पकाएं हल्की हल्की आंच पे पानी कम हो तो थोड़ा और पानी डाल लें पानी इसमें यदि आपकी गोली पाँच पाँच ग्राम की है तो 100 एम के करीब पानी ले लें इसमें को हल्की हल्की आंच पे पकने दें पानी कम हो जाए 50 एम हो जाए तो 50 एम इसमें और गर्म पानी डाल दें कैसे पकाते जाओगे गोली बहुत सख्त हो जाएगी जी फिर इसको 10 घंटे के बाद जहाँ से निकालें अब तेल बनाएं जी शोरा ले, ले लें 200 ग्राम और 200 ग्राम शोरे में सौ ग्राम पोटाशियम डेक्रोमेट चुटकी चुटकी मार के तेल करें जी उसका उस तेल में अब ये गोली पाँच छः घंटे पका ले ये मुकम्मल पक जाएगी जी ये जब मुकम्मल पक जाए तो इसको जी आपने कोठाली में पहले सुहागा गला लेना है सुहागा इतना गलाना है कि जो हमारी गोली है वो डूब जाए सुहागे में ठीक है जी और इसको चक्कर दें जी ये पूरी बाजन गोली चक्कर खा जाएगी और यहाँ पे इसकी जो डेंसिटी रहती है बड़ी ज़बरदस्त कमाल की डेंसिटी रहती है जो आगे का खेल जानते हैं उनके लिए तो ये किसी रामबाण से कम नहीं है जी ठीक है जी जो आगे की गेम जानते हैं लोग उनके लिए ये गोली रामबाण से कम नहीं है आगे इसको रंगना है जी ठीक है जी जो तो रंग सकते हैं वो रंग लें जो नहीं रंग सकते जी वो इसको चांदी में बेच सकते हैं इस तरीके से जुगाड़ लगा सकते हैं जी इस तरीके से गुलियाँ बनाएं पकाएं और अपना जो भी जी कीमिया का निज़ाम है शौक़ है उसको पूरा करें आगे बढ़ें बात को समझें बस इतनी सी चाबी है जी यहाँ जो इसको पकाने का रहता है ना गोली को इसका जो तापमान रहना चाहिए जी वो थत्तीस डिग्री से ज़्यादा नहीं रहना चाहिए थर्टी एट डिग्री की हीट पे इसको पकाना चाहिए गोली को ये असली तापमान है जी जो गोली पकाने का असली तापमान यही है जी थर्टी एट जब थर्टी एट आँच पे आप गोली को पकाओगे चाहे फटकड़ी के पानी में संख्या डाल के पकाना है तब भी यही हीट रहे और इससे आगे भी पकाना है तो यही हीट रहे जो सौरे में पोटाशियम ड्रोमेट डालोगे वो सोरे का टेम्परेचर लो करता है लो टेम्परेचर ही काम की चीज़ रहती है मार अपनी महाराज ठीक है जी ये बात समझनी चाहिए अच्छे तरीके से और अब यहाँ ये गोली बन गया है यहाँ जो आगे की गेम जानते हैं बात फिर वही आ गई कि इसमें डेंसिटी है किसी के पास रंग है इसका तो कर लें जी हमारे पास इसका रंग संग नहीं है ठीक है जी जो रंग रहते हैं रंग ही इसको तजाबी करते हैं और रंग ही इसको आगे लेके जाते हैं जी ठीक है जी और इसके बाद बात आती है दूसरी के जो चांदी समेत इसको नहीं रंग सकता जी वो इसको तजाब से अलग कर लें चांदी को अलग कर लें पारे को अलग कर लें अकेले पारे को आगे ले जाए जी जो चांदी को नहीं ले जा सकता बंदा जो छोटा सा प्रोसेस था जी जिन भाइया नु समझ आ जाए ਜੋ ਰੁਜਮਾਈ ਕਰਕੇ ਵੇਖੋ ਤੇ ਕੀਮੀਆਂ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਸ਼ੌਕ ਹੈ ਬਈ ਮਿੱਤਰੋ ਪੂਰਾ ਕਰੋ ਪੰਗਾ ਉਹੀ ਬੰਦਾ ਲਿਓ ਜਿਹਨੂੰ ਸਮਝ ਆ ਜਾਏ ਜਿਹਨੂੰ ਸਮਝ ਹੀ ਨਾ ਆਵੇ ਉਹ ਬਾਅਦ ਚੋਂ ਗਾਲਾਂ ਦੇਵੇ ਉਹਦਾ ਕੋਈ ਫਾਇਦਾ ਨਹੀਂ ਅਸੀਂ ਕੋਈ ਜ਼ੋਰ ਜ਼ਬਰਦਸਤੀ ਨਹੀਂ ਕਰਦੇ ਕੋਈ ਤੁਸੀਂ ਸਾਡੇ ਪ੍ਰੈਕਟੀਕਲ ਕਰੋ ਜਾਂ ਪ੍ਰਯੋਗ ਕਰੋ ਸਾਡੇ ਵਾਲੇ ਤਾਂ ਤੁਸੀਂ ਕੋਈ ਵੀ ਚੈਨਲ ਦੇਖ ਸਕਦੇ ਹੋ ਹਜ਼ਾਰਾਂ ਚੈਨਲ ਆ ਗਏ ਕੀਮੀਆਂ ਦੇ YouTube ਤੇ ਤੱਕੜੇ ਤੋਂ ਤੱਕੜੇ ਮਾੜੇ ਤੋਂ ਮਾੜੇ ਸਾਡਾ ਤਾਂ ਬੋਦਾ ਜਿਹਾ ਚੈਨਲ ਆ ਕਦੇ ਕਦੇ ਕੋਈ ਵੀਡਿਓ ਆ ਫੈਂਕ ਦਿੰਨੇ ਆ ਨਹੀਂ ਨਾ ਸਹੀ ਤੇ ਜਿਹੜੇ ਭਰਾਵਾਂ ਨੂੰ ਸਮਝ ਆ ਜਾਏ ਉਹ ਕਰ ਲਿਓ ਜੀ ਜਿਹਨਾਂ ਨੂੰ ਨਾ ਸਮਝ ਆਵੇ ਉਹ ਰਸਾਇਣ ਸਿੰਘ ਤੋਂ ਦੂਰੀ ਬਣਾ ਕੇ ਰੱਖਿਓ ਤੇ ਹੋਰ ਕਿਸੇ ਕਿਸਮ ਦੀ ਕੋਈ ਦਵਾਈ ਲੈਣੀ ਆ ਸੈਕਸ਼ੂਅਲ ਪਾਵਰ ਦੇ ਸੰਬੰਧ ਵਿੱਚ ਤਾਂਬੇ ਦਾ ਸਫੇਦ ਕੁਸਤਾ ਹੈ ਤੇਉ ਸੰਪਰਕ ਕਰ ਸਕਦਾ ਜੀ ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਮਹਾਰਾਜ